असम राइफल्स की रैली शुरू होने वाली है। अगर फॉर्म भरा है तो अब टाइम है सीरियस होने का। टोटल 215 पोस्ट्स निकली है, क्लर्क, कुक, मैकेनिक और कई टेक्निकल ट्रेड्स के लिए। रैली का लोकेशन है सुखोवी सेंटर, नागालैंड और एडमिट कार्ड 9 अप्रैल को रिलीज हो चुका है। चेक जरूर करो। 10वीं या 12वीं पास होना चाहिए, साथ में ट्रेड वाइज क्वालिफिकेशन भी। सिलेक्शन प्रोसेस में आएगा फिजिकल टेस्ट, ट्रेड टेस्ट, रिटन और मेडिकल। अभी का काम सिर्फ एक है, फिजिकल प्रैक्टिस शुरू करो और सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रखो। हर स्टेप पे फोकस रखो, सिलेक्शन आपके हाथ में है। रैली की लेटेस्ट अपडेट्स, टिप्स और गाइडेंस सब मिलेगा इसी चैनल पे, तो फॉलो करना ना भूलो और वीडियो शेयर करो उन सब दोस्तों के साथ जो फौज का सपना लेकर चल रहे हैं।